हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। तो देखिए, आज हम मटन शामी कबाब बनाएंगे। मटन शामी कबाब बनाने के लिए मैंने मटन कीमा ले लिया है और उसको बहुत अच्छे तरीके से वॉश कर लिया है। और मैंने एक कुकर ले लिया है, कुकर में कीमा ऐड कर दिया है। और अब मैं इसमें कट की हुई सूखी लाल मिर्च, लहसुन, अदरक भी ऐड कर दूंगी, जो कि मैंने धोकर कट कर लिया है। और इन सब चीज़ों के बाद हम इसमें बाकी के मसाले भी ऐड करेंगे। तो चलिए, अब हम इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देते हैं। नमक हम कम ही ऐड करेंगे, अगर नमक कम होगा तो हम इसमें बाद में ऐड कर लेंगे। और अब हम इसमें कुछ खड़े गरम मसाले ऐड करेंगे। तो हमने 6-7 लौंग ले ली हैं, 10-12 हम काली मिर्च ले लेंगे, और जायफल लेंगे, जावित्री ऐड कर देंगे, दालचीनी ऐड कर देंगे, और अटकली फूल भी ऐड करेंगे। और उसके बाद हम इसमें ज़ीरा भी ऐड कर देंगे। और इन सब चीज़ों को ऐड करने के बाद हम इसमें चने की दाल ऐड करेंगे। चने की दाल हमने तकरीबन 4 घंटा पहले धोकर भिगोकर रख दी थी। वो बहुत अच्छे तरीके से फूल चुकी है। क्योंकि यह कीमा मटन का है तो हम इसको ज़्यादा देर नहीं पकाएंगे। इसमें सिर्फ हम 2 प्रेशर ही लगाएंगे और ये बनकर तैयार हो जाएगा। तो देखिए, हमने एक एक करके सभी खड़े गरम मसाले मीट में ऐड कर दिए हैं। अब हमने जो चने की दाल धोकर भिगोकर रखी हुई है, चलिए हम वो भी ऐड कर देते हैं। और देखिए, दाल बहुत अच्छे तरीके से फूल चुकी है। यहाँ हमने तकरीबन ½ kg मटन कीमा लिया है और 200 ग्राम हमने चने की दाल ली है। चने की दाल हमेशा कम ही ऐड की जाती है। तो चलिए, अब हम एक स्पैचुला की हेल्प से इन सभी चीज़ों को बहुत अच्छे तरीके से मिक्स कर देते हैं। और देखिए, क्योंकि मैंने सूखी लाल मिर्च बहुत कम ऐड की थी, इसलिए हम इसमें थोड़ा रेड चिली पाउडर ऐड करेंगे। अभी हमें इसमें बॉइल्ड होने के बाद जब हम पीस लेंगे तो हमको इसमें ग्रीन चिली भी कट करके ऐड करनी है। और अब लास्ट में मैं इसमें 2 तेज़पत्ते धोकर ऐड कर दूंगी और इन सभी चीज़ों को बहुत अच्छे तरीके से मिक्स कर दूंगी। जब ये सभी चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से मिक्स हो जाएंगी तो मैं कुकर की लिड लगा दूंगी, गैस का फ्लेम ऑन कर दूंगी और इसमें 2 प्रेशर लगाऊंगी। इसको हमको ज़्यादा कुक करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये मटन का कीमा है और दाल पहले से ही काफ़ी फूल चुकी है। तो चलिए, कुकर में 2 प्रेशर आ चुके थे। अब हमने इसको खोलकर देख लिया है, ये बहुत अच्छे तरीके से गल गया है। बस अब हम इसमें जो थोड़ा बहुत पानी है वो हम खुश्क कर लेंगे। तो देखिए, कीमे का पानी हमने खुश्क कर लिया है। अब हम इसको एक बर्तन में पीसने के लिए निकाल लेते हैं। कीमा कुकर में जल्दी ठंडा नहीं होगा, अलग बर्तन में निकाल लेने से जल्दी ठंडा हो जाएगा। और हम इसको सिलबट्टे पर पीसेंगे, ग्राइंडिंग जार में नहीं पीसेंगे। सिलबट्टे पर पीसे गए कीमे के कबाब बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होते हैं। तो देखिए, कीमा मैंने बहुत अच्छे से पीस लिया है। और अब मैं इसमें कट की हुई ओनियन, ग्रीन चिली और कोरिएंडर लीव्स भी ऐड कर दूंगी। और इन सभी चीज़ों को मैं बहुत अच्छे तरीके से मिक्स कर दूंगी। मैंने कीमा बॉईल करने में 1 बूंद पानी भी अलग से ऐड नहीं किया था, क्योंकि कीमा खुद भी पानी छोड़ता है और चने की दाल में भी थोड़ा पानी था। सिर्फ उसी पानी में हमारा कीमा बहुत अच्छे तरीके से बॉइल्ड हो गया है। हमको बहुत देर तक पानी खुश्क भी नहीं करना पड़ा है और ना ही हमारा कीमा नीचे लगा है। ये कबाब बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होते हैं। आप अगर इनको चाहें तो रोटी, पराठा या पूरी के साथ भी खा सकते हैं, और अगर चाहें तो इनको स्नैक्स के तौर पर ऐसे ही खा सकते हैं। ये हर तरीके से बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। और अब मैं इन सभी चीज़ों को मिक्स करने के बाद कीमे को आधा घंटे के लिए एक साइड रख दूँगी, ताकि इन सभी चीज़ों का फ्लेवर कीमे में अच्छे से आ जाए। तो चलिए, आधा घंटा बीत चुका है। अब हम कबाब बनाना शुरू करते हैं। तो कबाब बनाने के लिए मैंने 1 अंडा ले लिया है और उसको एक बाउल में तोड़ लिया है। और अब मैं मीट का थोड़ा थोड़ा पोर्शन लेकर उसके छोटे छोटे बॉल बना रही हूँ। जितने कबाब हमको इस वक्त बनाने हैं, हमने उतने बॉल बना लिए हैं। अब मैं पैन में ऑयल ऐड कर रही हूँ। गैस का फ्लेम मैंने ऑन किया हुआ है। ये शामी कबाब जो होते हैं, ये एक ऐसी रेसिपी है, इसको ब्रेकफास्ट रेसिपी भी कह सकते हैं, लंच रेसिपी भी कह सकते हैं, इसको डिनर रेसिपी भी कह सकते हैं। और ये शाम की चाय के साथ स्नैक्स के तौर पर खाने में भी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं।
तो देखिए कबाब मैंने बना लिया है और इस पर अंडे की सफ़ेदी भी कोट कर दी है। और मैंने मीट का थोड़ा सा पीस ऑयल में ऐड करके देख लिया है कि ऑयल ठीक से गर्म हुआ है या नहीं। ऑयल बिल्कुल ठीक गर्म हुआ है, हमको इतना ही गर्म ऑयल चाहिए। अब हम इसमें एक एक करके कबाब ऐड कर देंगे और उसके बाद इनको लौट पलट करते हुए बहुत अच्छे से फ्राई कर लेंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम ही रखेंगे। कबाब जलना भी नहीं चाहिए लेकिन अंदर से कच्चा भी नहीं रहना चाहिए। तो देखिए अब मैंने सभी कबाब पलट दिए हैं। ऐसे ही मैं लौट पलट करते हुए इनको बहुत अच्छे तरीके से फ्राई करूँगी। हमारे कबाब फ्राई हो चुके हैं। अब मैं इन कबाब को एक प्लेट में निकाल लूँगी और उसके बाद फिर मैं जो और कबाब रखे हुए हैं उनको भी इसी तरीके से ऑयल में ऐड कर दूँगी। तो चलिए कबाब हमने निकाल लिए हैं। अब हम फिर से पैन में ऑयल ऐड कर देते हैं और उसके बाद फिर से हम एक एक कर सभी कबाब इसी तरीके से ऑयल में ऐड कर देंगे। सिर्फ कबाब ही नहीं, इसकी जो दाल बॉयल की हुई होती है वो भी चम्मच से खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है और तकरीबन सभी लोग बॉयल की हुई दाल को खाना पसंद करते हैं। ये दाल बहुत ज़्यादा टेस्टी, हेल्थी और बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होती है। मेरे घर में भी इसकी जो बॉयल की हुई दाल होती है ये बहुत ज़्यादा शौक़ से खाई जाती है। इसीलिए मैंने तकरीबन आधी दाल पीसने के लिए निकाल ली थी और आधी दाल कुकर में ही छोड़ दी थी। तो देखिए हमारे ये कबाब भी बहुत अच्छे तरीके से लौट पलट करते हुए फ्राई हो गए हैं। अब हम इनको भी एक प्लेट में निकाल लेते हैं और उसके बाद हम इनको हरा धनिया पुदीना की चटनी के साथ और प्याज टमाटर के सलाद के साथ सर्व करेंगे। ये कबाब जितना ओनियन टोमेटो के सलाद के साथ टेस्टी लगते हैं उतना किसी भी सलाद के साथ टेस्टी नहीं लगते हैं। ये रेसिपी बहुत ही कम टाइम में और बहुत आसानी से बन जाती है और बहुत ही हेल्दी, टेस्टी और स्वादिष्ट होती है। आप लोग भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद है आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई होगी। आप लोग मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू।